Center. Aishwarya ji, center. This camera, Aishwarya ma'am. Aishwarya ji, center. Aishwarya ji, center. Aishwarya ji. Aishwarya ma'am, yahan pe, yahan pe. Aishwarya ma'am. Center, center. Center. आप हट जाइए, आप हट जाइए, इसको हटाओ। मेरे को मना कर रहा है, उसको हटा फोटो से। बाबे इधर। मैम सेंटर, एसएलएम सेंटर। बाबे इधर। Excuse me. दादा नीचे बैठो ना। सर सामने पीछे आ रही है। मोबाइल सर पीछे ट्रॉफी लेके पीछे ये ना बैकग्राउंड नहीं दिख रहा है। थैंक यू। चलो भाई एयरपोर्ट पे चलो। इसके आगे तो नहीं है। क्यों धक्का दे रहे The most here, every one of you all seeking to accomplish what you'll do through the screen, and all the kids out there watching, who study his game, who get inspired by him and are dreaming big of going out there, learning, accomplishing, putting your craft and your skills. You know, it is a blessing that we have him amongst us, and you have him to guide you, to encourage you and inspire you. And seriously, Shashank, respect. I wouldn't want to be where you are. No. But you would enjoy it, and seriously, that takes guts. And you have to applaud him for coming out here, daring to be in the angle for everyone, you out here. I know he's going to do easier, but as sportsman is always talking about sportsman is great. But what he was saying, the truth is that every one of you out here and beyond, through the media who is listening, playing the sport teaches you team spirit, teaches you sportsmanship, a sporting spirit, commitment, sincerity, your ability to compete with your own skill sets, your grit and determination to excel beyond your own capability, and lead to honor, to hold on. You know what I love and appreciate so much in all the sports and all the sports people? Is after a game, I love listening to you all. There's just so much grace. I mean, there's grace in the sport, but in your ability to appreciate and acknowledge and you can see to your opponent. That spirit to me is most inspiring and most encouraging. So truly,
embrace your sport, go out there, play. Technology has invaded our lives, is going to the future. This is the way of our lives forever, through our lifetime and beyond. So without dissing that, that may have its pluses, that may not, our generation has discovered it, the next is born to it, and so on and so forth. But there are all these other qualities that can get strengthened and accomplished by playing a sport. And so, we are here encouraging leagues that exist. And congratulations to the entire team that's come together to have your first tennis ceremony. And God bless and congratulations to everyone who has made this possible. I'm going ahead and saying it all. And have a super one, have a great sporting week, have a great week of sportsman spirit. You're going to hone with your skills, you're going to develop friendships, share laughs, discover your own abilities, and just enjoy the entire experience. So God bless, and thank you for having me here to share with you all at the start of this week. Thanks for inviting me. Before I would request Mr. Leander, please, if you could present Mrs. Aishwarya Rai Bachchan with a small token of love from our side. We got. There's more. We got some gifts for you and. Another as well. Hello, ma'am. Yes, Samne, ma'am. Samne. Ma'am, Samne. Yes, yeah, yeah. Hello. Me. Excuse me. Ma'am, stay distant. Yes, ma'am. The board where we inform sporting needs in the country, be it the pro professional, be it the ISL. Now you have learned to prepare for the tennis ceremony. Thank you. And, right. Stand. Yes, sir. Thank you, everybody. Ma'am. Right. Yes, ma'am. Right. Thank you very much. Thank you very much. And thank you for joining us. Thank you for. Hey, bhai, niche baith. It's a special racket for Aradha. Thank you very much. Thank you for joining us here. And thank you everybody also for being here and supporting the league. Thank you for supporting the league here as well. We'd like to thank you and of course to everybody who is present here. I would. Ma'am, it's solo, ma'am, ma'am. Solo. Yes, sir. Yes, sir. मुझे लगता है कि जितने स्पोर्ट्स हैं ना इंटरनेशनल स्तर पर वहाँ हर जगह हमें इनिशिएटिव लेना चाहिए कि यू नो वी शुड एनकरेज इट नॉट ओनली अभी तो मृणाल ने किया है बट मुझे लगता है गवर्नमेंट से भी जो प्लेयर्स हैं जो देश को रिप्रेजेंट करते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स में मैं देखता हूँ कि उनकी जो परिस्थिति है उनके जो हाल हैं वो इतने मतलब दे आर सो पुअर पीपल मतलब शायद यू नो दे आर जस्ट मेकिंग एंड्स मीट उसके बावजूद वो प्रैक्टिस करते हैं और गोल्ड मेडल्स ला रहे हैं तो मुझे लगता है जितने भी प्लेयर्स गोल्ड लेकर आए कोई भी मेडल लेकर आए देश के लिए उन सबको तो सबसे पहले सरकार को घर देना चाहिए उनको बिकॉज मैं देखता हूँ कि उनके घर पे जब इंटरव्यूज़ हो रहे होते हैं तो छपरे होते हैं और बहुत ही और देव मेड द कंट्री प्राउड सो मुझे लगता है कि हमारा फ़र्ज़ बनता है कि एज अ कंट्री टू गिव देम अ गुड यू नो गुड हाउस एटलीस्ट टू स्टे इन वेयर दे फील गुड और जब वो ऐसा करेंगे तब और प्लेयर्स ऐसे बनेंगे उनको लगेगा कि हमें भी मिलेगा एंड दैट्स व्हेन यू नो इंडिया विल हैव द मैक्सिमम मेडल्स एवर
तो आई थिंक ये बहुत ज़रूरी चीज़ है. हैविंग सेड दैट, कमिंग टू द टेनिस लीग, आई थिंक IPL है ऑलरेडी हमारे यहाँ. अभी ये टेनिस प्रीमियर लीग पहली बार इंडिया में लॉन्च हो रहा है. आई थिंक इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव. मुझे लगता है कि और टेनिस प्लेयर्स, काफ़ी टेनिस प्लेयर्स इससे जुड़ेंगे, और जो यंग प्लेयर्स हैं, छोटे बच्चे हैं, वो भी प्रोत्साहित होंगे कि यू नो एक लीग है तो उसका हिस्सा बनना है, तो उसकी ट्रेनिंग उस हिसाब से होगी. एंड आई जस्ट होप कि किसी दिन इंडिया के प्लेयर्स यू नो काफ़ी ग्रैंड स्लैम्स जीते और विमिल्डन जीते, और दिस इज़ जस्ट द स्टार्ट. मैंने आपको टेलीविज़न की दुनिया में बहुत ही पॉपुलरिटी, आपको फिल्में भी देखा है, यहाँ पे हमने देखा आपको टेनिस खेलते हुए, मतलब थोड़ी या वार्म अप प्रैक्टिस कर लेते हैं, कि कोई ऐसी पर्सनालिटी आप चाहेंगे कि जिसके ऊपर बायोपिक आप करें, क्योंकि टेनिस की बायोपिक जिससे और मैसेज आए, क्योंकि हमने देखा मिल्खा सिंह के ऊपर, देखा वाई नॉट. आई थिंक अगर लिएंडर पेस, सानिया मिर्ज़ा या महेश भूपति किसी के ऊपर भी बायोपिक बन रही है तो मैं ज़रूर करना चाहूँगा. मैं कड़ी ट्रेनिंग भी कर सकता हूँ फॉर दैट. एंड एज एन एक्टर यू नो इट्स अ डिफरेंट जॉब टू डू अ बायोपिक, बट मुझे लगता है बायोपिक्स की वजह से काफ़ी लोग इंस्पायर भी होते हैं जब ऐसी मूवीज आते हैं कि वो अच्छे खिलाड़ी बने, या कितनी मेहनत, या किसी का दूसरे का दूसरे की मेहनत देखकर या उसकी लाइफ देखकर अगर हम इंस्पायर हो रहे हैं तो व्हाई नॉट. आई थिंक इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव. ऑनेस्टली नोबडी कैन डिनाई दैट मी टू इज़ अ ग्रेट इनिशिएटिव. ये अच्छी बात है, अच्छे मूवमेंट है, बट आप सबको पता है कि उसका अभी हाल ही में काफ़ी मिसयूज़ भी हो रहा है. अ लॉट ऑफ पीपल आर डिनाइंग द एलिगेशंस, मीडिया ट्रायल्स हो रहे हैं सोशल मीडिया में, कोई बिलीव कर रहा है, कोई नहीं कर रहा है. द काइंड ऑफ एक डिविजन आ गया है कि एक सेक्शन बिलीव कर रहा है, एक सेक्शन बिलीव नहीं कर रहा है, तो इट्स काइंड ऑफ केओटिक सिचुएशन है. मुझे लगता है कि अगर वाकई किसी के साथ कुछ बहुत बुरा हुआ है तो उन्हें जस्टिस मिलना चाहिए, नो डाउट अबाउट दैट, एवरीबडी फील्स दैट, बट उसका एक प्रोसेस है जो जिसे हम लॉ कहते हैं, एंड दैट शुड बी फॉलोड. बिकॉज क्या है, जब कोई अक्यूज्ड होता है उसका नाम आ जाता है तो शायद उसने नहीं किया होगा, मान लो इफ़ यू अज्यूम किया होगा तो जो उसके बाद हो रहा है वो सही है, बट मान लो नहीं किया होगा तो मान लो वो चीज़ 4 साल बाद प्रूव होगी कि नहीं किया, या 5 साल बाद प्रूव होगी कि नहीं किया, तो क्या वो सारे चैनल्स उनका फ़ोटो जिस मतलब यू नो 10-15-20 दिन तक दिखाने वाले कि इसने नहीं किया नहीं किया नहीं किया, यू नो, बिकॉज इट्स फेयर ऑल्सो, इट्स अनफेयर ऑल्सो, इट्स अ वेरी कन्फ्यूजिंग स्टेट फॉर एवरीबडी टुडे. टू आई जस्ट बिलीव दैट वुमेन हु हैव जेन्युइनली यू नो हैड यू नो सेक्शुअल हैरेसमेंट विद देम, दे शुड यू नो गो एंड फाइल अ कंप्लेंट रादर देन यू नो कीपिंग क्वाइट. दे शुड गो एंड फाइल अ कंप्लेंट ताकि उनको जस्टिस मिले. इट्स इज इट अबाउट शेमिंग और इज इट अबाउट जस्टिस? सो यू हैव टू बी दैट यू नो हैव दैट विजन क्लियर इन योर हेड. थैंक यू सो मच. थैंक यू.